Give it to me like I love you. काफ़ी दिन हो चुके हैं और अपन अभी मोटर ब्लॉगिंग नहीं कर रहे थे काफ़ी टाइम से, बिकॉज तबीयत का इशू था भाई कोई। तबीयत थोड़ी सी डाउन थी। काफ़ी समझ सकते हो भाई, एक वीक पूरा ऐसे ही निकल चुका है। एंड जो पिछली वीडियोस थी उन्हीं को मैं अभी तक डाल रहा था और ब्लॉगिंग करने नहीं जा पा रहा था। भाई इस पर बहुत सारी धूल चढ़ चुकी है। बेसिकली ये अंदर ही रहता है बट पता नहीं भाई क्यों इस पर काफ़ी सारी धूल चढ़ चुकी है। आज चलते हैं अपन कहीं बाहर घूमने थोड़ी सा। अभी ठीक है, मस्त अच्छे हो चुके हैं और भाई अभी अपन चलते हैं बाहर कहीं घूमने के लिए और सर्विसिंग भी करवानी है गाड़ी की। आज सर्विसिंग भी करवाते हैं और कोई हैवी गैरेज नहीं जाएंगे अपन, लोकल शॉप पे करवा लेंगे सर्विसिंग। एंड चलते हैं वहाँ पे, इसे थोड़ा सा साफ़ कर लेते बिकॉज मिट्टी बहुत ज़्यादा लग चुकी है बाहर साइड। इस पे चैन माउंट पे पूरा सारा गंदा पड़ा है ये। एंड इसे साफ़ करते हैं, फिर उसके बाद अपन सीधा गाड़ी पे मिलते हैं। ओके, हो चुके हैं काफ़ी सारे दिन। भाई आज काफ़ी दिन हो चुके हैं एंड बहुत दिनों बाद आज कैमरा निकाला हुआ है। तबीयत डाउन थी भाई। अभी चलते हैं, पहले इसकी सर्विसिंग करवाएंगे। काफ़ी टाइम से इसकी सर्विसिंग भी नहीं हुई है एंड मुझे लगता है कि सर्विसिंग करवाना पड़ेगी, बेटर रहेगा। तो अभी चलते हैं, फ़िलहाल पहले इसकी अच्छे से सर्विसिंग करवाते हैं। अभी इधर इसके अंदर से चलते हैं भाई सर्विसिंग करवाने। यहाँ से पास पड़ जाएगा, शॉर्ट पे शॉर्ट मारते हैं अपन, शॉर्ट पे शॉर्ट। ये एक शॉर्टकट है, फिर उसके बाद एक और आगे से शॉर्टकट है। ये रहा, जस्ट इसके बगल में है सर्विसिंग की शॉप जहाँ पे अपन को करवानी है भाई सर्विसिंग। पहले चलते हैं, देखते हैं भाई। ओह माय गॉड, भाई तो अभी इसकी सर्विसिंग करवाएंगे। और गंदी थी तो घर पे धो लिया था इसे, बट अभी ठीक है और शायद में भी टाइम लग सकता है यहाँ पे। वैसे मुझसे कहा था भैया ने कि 2-3 घंटे आना, सर्विसिंग 2-3 घंटे में आना। तो मोस्टली मैं 1 बजे करीब आया था, अभी 3 बज रहे हैं। पहले इसकी सर्विसिंग करवाते हैं मस्त, ठीक है। भाई अभी अपन आ चुके हैं अंदर एंड सर्विसिंग के लिए अपन ने गाड़ी लगा दी है। आगे लगी हुई है गाड़ी, अभी बेसिकली टिका के रखी हुई है गाड़ी, अभी सर्विसिंग नहीं हो रही है। और हेलमेट अपने बगल में रख दिया। अभी अपन शॉप के अंदर बैठे हैं और शॉप के बाहर का नज़ारा मैं आपको दिखाऊं कैसा है। तो भाई ये देखो शॉप के बाहर का नज़ारा एंड सभी लोग लगे हुए हैं यहाँ पे। अपनी ये रही गाड़ी, यहाँ पे अपन ने अपनी गाड़ी टिका दी, वहाँ पे अपन ने अपनी गाड़ी टिका दी है एंड पीछे भैया हैं वो सर्विसिंग कर देंगे, फिर अपन आराम से चलेंगे घूमने। भाई लोकल की शॉप का ये होता है नज़ारा, ऊपर से भाई नीचे तक, मतलब सारी जगह ये सामान पड़ा हुआ है एंड इस साइड भी पूरे में सामान है। और मोस्टली मैं पिछली बार ही आया था यहाँ से, मैंने ऑयल डलवाया था ये अंदर बोल्ट के डिब्बे। ओ वाह भाई क्या बात है, अलग अलग नंबर के बोल्ट्स रखे हुए हैं इसमें। और मैं पिछली बार ही आया था तो मैंने यहाँ पे खाली ऑयल बस चेंज करवाया था बिकॉज सर्विसिंग मैं कुछ टाइम पहले करवा के गया था तो थोड़ा सा लॉन्ग जाना था। इसके लिए 1000 किलोमीटर ही चली होगी गाड़ी, तब मैंने इसका ऑयल चेंज करवा लिया था बिकॉज मैंने सोचा रास्ते में कोई प्रॉब्लम ना होनी पड़े, इसीलिए तो यहाँ से ऑयल चेंज करवा के गया था। काफ़ी सही था भाई, अच्छा है। एंड ये शॉप पड़ती है गर्ल्स चौराहे के पास में, कोठी चौराहे के पास में। तो गर्ल्स चौराहे और कोठी चौराहे के बीच में पड़ जाती है ये शॉप। और अच्छा है, यहाँ पे सर्विसिंग ईजीली करवा सकते हैं भाई, अच्छी सर्विसिंग करते हैं ये भाई। यहाँ पे काम होना स्टार्ट हो चुका है और इसका कोई हैवी काम नहीं होना है भाई,
नॉर्मल सर्विसिंग हो जाएगी। शॉप पे कोई गैरेज वैरेज तो है नहीं बड़ा या शोरूम वगैरह, तो यहाँ पे लोकल में पर ठीक है, अच्छी सर्विसिंग करते हैं ये भी। भाई एयर फिल्टर पे जा रहे हैं अभी, एयर फिल्टर क्लियर हो जाएगा। काफ़ी टाइम से इसकी सर्विसिंग नहीं करवाई है, अभी प्रॉपर सर्विसिंग करवाएंगे इसकी। ऑयल वाल तो नॉर्मल सी बात है, चेंज हो गई होगा, बट और कुछ जो कुछ भी रह रहा होगा वो भी करवा लेंगे, एकदम क्लियर करवा लेंगे इसे मस्त। सा छोटा सा एयर फिल्टर मस्त है भाई, क्या बात है। ये निकल के आ गया, ये रहा। इसमें भी काफ़ी धूल थी, अभी ठीक है। पूरा बिल्कुल पूरा क्लियर होगा ये। हम सारा कुछ साफ़ करेंगे, चैन वैन भी अच्छी लूप कर देंगे, मस्त हो जाएगी। अच्छे से लूप कर देंगे ये चैन को भी। फिर ये पहले साफ़ करेंगे, उसके बाद पेट्रोल से पहले साफ़ करते हैं, उसके बाद ऑयल वगैरह ग्रीस वगैरह यूज़ करके इसे अच्छा लूप करते हैं। बेसिकली इन चैनों में ग्रीस वगैरह यूज़ होता है, तो ये सही है, अच्छा रहेगा। अभी ये बोल्ट भाई फंस गया था, काफ़ी टाइट था वो, इसका ऑयल तो गया भाई। ये भाई ऑयल निकल रहा है इसका, ये देखो क्या बात है भाई। ऑयल ख़त्म। कितना सा निकला हुआ है ऑयल, दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है। थोड़ी सा ऑयल निकला है इसमें, कोई ज़्यादा ऑयल नहीं निकला इसमें। वाई गॉड, यहाँ से दिख रहा है ना, इसमें 900 ml ऑयल डलता है, बट इसमें अभी 500 ml ऑयल नहीं निकला है भाई। बहुत ऑयल खाती है। और इसकी क्लच प्लेट रिंगे वगैरह सही है, मुझे तो ऐसा लगता है, बिकॉज पिकअप वगैरह बहुत अच्छा है इसका। और दूसरी बात, इसका साइलेंसर धुआं नहीं फेंकता है, आई मीन ये भी धुआं नहीं फेंकती है। तो यार रिंगे क्लच प्लेट दोनों ही सही है, क्योंकि इन्हीं दोनों की वजह से या तो पिकअप छोड़ती है गाड़ी या फिर धुआं देती है, बट ये दोनों ही नहीं देती है। और यहाँ पे अपनी गाड़ी को खोला जा रहा है, ये देखो भाई, दिखवाना पड़ेगा और अच्छे से इसे। ये देखो भाई, टायर निकल आया। भाई ये देखो धूरा दिख रही है, धूल टाइप की, ये सारी इस ब्रेक शू से निकली हुई है। यहाँ पे ये रखे ब्रेक शू, इससे निकली हुई है धूरा। बेसिकली ये डलेंगे अब न्यू। भाई मोटा खर्चा होने वाला है, मोटा, इसके लिए भी तो पता नहीं, बट अभी क्लियर सर्विसिंग होगी, उसके बाद प्रॉपर पता चलेगा क्या कैसा है, देखते हैं अभी। भाई ये क्या चैन निकाल लिए हमने तो, क्या बात है। चैन मतलब ये दूसरी डलनी है उसका, नहीं है बात सटाई, मतलब ढीली है क्या? अरे वाह भाई, पता ही नहीं, ढीली भी है चैन। कोई बात नहीं भाई, ढीली है तो दूसरी डल जाएगी, बट कोई नहीं भाई। अभी देखते हैं, यहाँ कट रही है चैन भाई, मुँह का खर्चा। अभी ये न्यू डलेगा, इसका छोटा सा वॉशर होता है जो न्यू डलवाएंगे इसे। ये लगा हुआ है यहाँ से पाइप, यहाँ से ये ऑयल लेंगे, सॉरी तेल लेंगे यहाँ से, और उसके बाद चैन को ऐसे साफ़ करेंगे। बेसिकली ये पेट्रोल नहीं, सिर्फ पेट्रोल है, और पेट्रोल से ना ऐसे साफ़ करेंगे इसे, उसके बाद इसे लूप कर देंगे मस्त, फिर कंफर्टेबल हो जाएगी ये खुद में। ये देखो भाई, वो भी ना मस्त होती जा रही है अभी। ऐसे होती है हमारे यहाँ पे पेट्रोल की तस्करी। बहुत साफ होगी अभी ये। भाई ये हो चुका है ख़राब, इसका फ़िल्टर जो यहाँ लगा था
अभी देखते हैं, इसे नया डालने की बोल रहे हैं तो डलवा लेते हैं भाई। इसमें क्या ख़राब होता है पता नहीं भाई, बट ठीक है, नया डलेगा, डलते में डल जाएगा। बढ़िया है, डलवा लेते हैं मस्त भाई। फाइनली नया आ चुका है, वो डल रहा है मस्त। इसे यहाँ रख दिया, ख़त्म ही, इसकी डेट गई। उसे डलवाते हैं हम, बढ़िया। वो फिट हो चुका है। अभी एवरेज पिसू होता है इसका बेसिकली, और कोई काम नहीं है। तो ठीक है भाई, एवरेज वेपन को अच्छा चाहिए भाई। कितने फास्ट, बस सेट। मशीन भी नहीं काम करनी भाई यहाँ तो, मशीन क्या काम करेगी भाई यहाँ भाई। बढ़िया चैन लूप हो चुकी है, पहले ग्रीस लगा हुआ है, फिर उसके बाद ऑयल। अभी चैन बढ़िया से लूप हो चुका है एंड चैन सेट। थोड़ा सा पहिया क्लीन होगा इसका, पीछे वाला। ब्रेक शू डलेंगे ये वाले, मस्त हैं ये वाले ब्रेक शू भी। ये दोनों लेंगे BSK, आई डोंट नो कौन सी कंपनी है, बट अच्छे हैं। छोटी मोटी बात तो है ही नहीं भाई, दो मैकेनिक भाई लगे हुए हैं। सेट गाड़ी, ऑयल बस डलेगा अभी। ऑयल जो निकल चुका था वो ऑयल बस डालना है और गाड़ी तैयार। थोड़ा ये इसका सीट कवर और चेंज करवा लेंगे, वो इसलिए भाई फटा हुआ है, ये दिख रहा है, ये रहा फटा हुआ है। तो अभी इसे और चेंज करवा लेते हैं, लगे हाथों। एंड फर्नेस इसका काम मस्त रेडी गाड़ी भाई। यहाँ पीछे वाले पहिया में ये भैया और आगे वाले में वो, क्या बात भाई, हैवी चल रहा है यहाँ काम, बहुत मस्त। आगे वाला पहिया भी सर्विस होगा, पीछे वाला हो चुका है, बस इसे टाइट करना हो, टाइट करना है, हो चुका है ये भाई। अभी मैं कैस्ट्रॉल का डलवाता था, अभी ये गल्फ का है। देखते हैं इसे कैसे परफॉर्म करता है, एक बार इसे चेक करवाते हैं। और कोई बात नहीं भाई, नई चीज़ को भी कभी ट्राई करना चाहिए, बट बस नुकसान ना हो किसी भी चीज़ का। इसे देखते हैं एक बार ही डलवा के, अच्छा परफॉर्म करेगा तो इसे ही डलवाया करेंगे बार बार, बट अभी इसे डलवाते हैं इसमें। भाई गाड़ी की सर्विसिंग हो चुकी है एंड अभी बढ़िया लग रहा है। चलते हैं भाई, फाइनली क्लियर हो चुका है ये। क्या बात है, अरे जान आ गई इसमें तो। ओ भाई ओ लगता है ब्रेक शूज एकदम नीचे पहुंच गए हैं इसके। ठीक है कोई नहीं, कंफर्टेबल है ये भी, सही है। सो अभी चलते हैं फाइनली घर पे एंड इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म, क्योंकि भाई आज सर्विसिंग बस करवानी थी एंड अब कोई सा भी काम नहीं रह रहा है। बंद हो गई थी क्या, ऑब्वियसली यार बंद ही हो गई थी, बट अभी ठीक है। बस इतना ही काम, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ गुड डे।